वो कप्तान पहले से अपने बॉलर को खांसी की दवा दुआ ला, फिर करवाइए इस पर बॉलिंग। नहीं चल मैं तेरे पे दवाई ली जाती है खांसी की। लास्ट वार्निंग है, सही कर ले बॉल, अन्य बार डिक्लेयर हो जाएगा। अच्छा ठीक है। तेरी बहन का एम्पायर आउट है। आउट है। साले नालायक, यहाँ पूरे दिन बैट बॉल खेल रहा, काम पे कौन जागा है? तेरा बाप जागा है? हाँ तो फिर चले जाओ, जाते क्यों नहीं? साले जवान लड़ा रहा है। तेरी बहन का मैच के बीच में तो भाग गया था तू, हर गया नहीं काम पर, यहाँ बैठा। बे यार कहीं मेरे पे काम कुम हो क्या? और अब्बा ने कहा जब तक की पैसे लाने का ना कमा कर, जब तक की घर में पेड़ ना रख दिए। फिर पैसा कमाने का जुगाड़ तो मेरे पे एक। क्या जुगाड़ है? अरे वो है नहीं का प्रधान, वो आज पूरी फैमिली के साथ ना शादी में गया हुआ, और तुझे पता ही योजना का पैसा किकर मार रखा उनने, उसके घर चोरी कर रहे। अरे ना भाई ना, चोरी नहीं करता मैं, कभी फंस जा। अरे गधे का मुंह फंस रहे, कोई नहीं है उसके घर। ना भाई ना, बस लाखों रुपए का मामला, लाखों रुपए वो हाथ साफ करेंगे। लाखों रुपए? चल फिर। हाँ चल तो रहे, लेकिन यार इस पर अपनी खांसी पे कंट्रोल रखिए थोड़ा। अरे खांसी तो ठीक है मेरी, दवाई पी के आया भी मैं। ठीक है फिर चल चल चल। मेरी बहन की साले को चोरी करते टाइम खासा ना तो तेरी जान ले लूंगा। चलिए जा। वो साला तू फिर भी डिफीट ना तो नहीं सकता। उतर जल्दी। तेरी बहन की डाउन है। देख भाई, 20 की बिकी थी बाइक, 10 तेरे पाएंगे, 10 मेरे पर रहेंगे। ठीक है, बस तेरी खांसी ने पहली बार फायदा करा। हाँ यार, हंसवाए भी दिए थे, फिर बचवाए भी, तेरी खांसी नहीं। क्या बात सही करा तू। तो कहाँ जा? अरे पीछे देख पीछे। ठीक है। मैं हूँ खलनायक। साले नालायक, तुझे नु कहा था काम पे चला जाइए, इनकी लोगों के साथ बिरान फिर रहा है। चला तेरे मुंह से मत, चल गए, चल साले चलो। मैं जल्दी फेंक नाइट। अजी फेंक तो रहा। बस खांसी का इलाज करवाना। अजी इलाज तो चल रहा, लेकिन ये खांसी सही नहीं होने पा रही। चल नीचे जा साले। भाई मेरे सिर पर कहाँ आएगा, चल नीचे। चल पहले तेरा इलाज करवाऊं। इसकी माँ का मेरी बहन की ओ भाई फज्जू, इस बाडू को अपने लंडू को अपने घर रख, मारे थोड़ा ना काम को भेजिए यार, दिमाग खराब कर दिया। डॉक्टर साहब जल्दी आओ, मेरे अक्कत की ज्यादा तबीयत खराब है। आ लिया जी बस रास्ते में ही। जी डॉक्टर साहब, कुछ भी करके मेरे बच्चे की खांसी रोक दो जी। तुम टेंशन ना लो, ऐसा इंजेक्शन लगाऊंगा, खांसी आज ही रुक जाएगी।
अजी डॉक्टर साहब इसे कोई ऐसी गोली दो जिससे फौरन ठीक हो जा। खत्म, बाय बाय।